ଗତକାଲି ଆମେ ଯେଉଁ ଅଧ୍ୟୟନ କରିଥିଲେ ଯେ ଜଣେ ଜୀବନ୍ମୁକ୍ତ ପୁରୁଷ ଯିଏ ଅହଂ ବ୍ରହ୍ମ ଅସ୍ମି ଏଇ ବୋଧ ଏଇ ଜ୍ଞାନ ଏଇ ଅନୁଭୂତି ଯାହାର ଜାତ ହୁଏ ତାକୁ ଜୀବନ୍ମୁକ୍ତ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଏବଂ ଏଇଭଳି ଜଣେ ଜୀବନ ମୁକ୍ତ ପୁରୁଷ ଲେଖାହେଇଛି ଯେ ସମସ୍ତ କର୍ମ ଏବଂ ତାର ଫଳର ବନ୍ଧନରୁ ମୁକ୍ତ ହୋଇଯାଏ। ବ୍ରହ୍ମ ଏବ ଅହମ୍ ଅସ୍ମି ଇତି ଅପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନେନ ନିଖିଳ କର୍ମବନ୍ଧ ବିନିର୍ମୁକ୍ତ ସ୍ୟାତ। ବ୍ରହ୍ମ ଏବ ଅହମ୍ ଅସ୍ମି ଇତି ମୁଁ ହେଉଛି ବ୍ରହ୍ମ। ଏଇଭଳି ଅପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ, ଅପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ ମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ, ସବଜେକ୍ଟିଭ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ। ଆଗକୁ ଯେତେବେଳେ ବେଦାନ୍ତ ପଢ଼ିବା ଏଥିରେ ଡିଟେଲ ଆସିବ। ଜ୍ଞାନକୁ ତିନି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଏ, ଗୋଟେ ହେଉଛି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଅପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ। ଖାଲି ଡେଫିନେସନ ଭାବରେ ମନେ ରଖିଥାନ୍ତୁ, ପରେ ଏ ବିଷୟରେ ଆମେ ଡିଟେଲ ଡିସ୍କସନ କରିବା। ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ ହେଉଛି ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଲାଭ କରାଯାଉଥିବା ଜ୍ଞାନ ହେଉଛି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ। ଆଖି ସାହାଯ୍ୟରେ ଗୋଟେ ଜିନିଷକୁ ଦେଖିଲି, ଜ୍ଞାନ ଲାଭ କଲି, ଇଏ ହେଉଛି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ। ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ମାନେ ଆଖି ସାମ୍ନାରେ, ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ସାମ୍ନାରେ। କାନ ସାହାଯ୍ୟରେ ଗୋଟେ ଜିନିଷକୁ ଶୁଣିଲି, ଜ୍ଞାନ ଲାଭ କଲି, ଇଏ ହେଲା ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ। ନାକ ସାହାଯ୍ୟରେ ଗୋଟେ ଜିନିଷକୁ ଶୁଙ୍ଘିଲି, ଜ୍ଞାନ ଲାଭ କଲି, ଇଏ ହେଲା ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ। ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଯୋଉ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ କରାଯାଏ ତାକୁ କୁହାଯାଏ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ। ଅଲ୍ ସେନ୍ସ ଅବଜେକ୍ଟ, ସବୁ ସେନ୍ସ ଅବଜେକ୍ଟ। ପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ ହେଉଛି କ'ଣ? ପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ ହେଉଛି ଅନୁମାନ, ଯେମିତିକି ଶାସ୍ତ୍ରରେ ଉଦାହରଣ ଦିଆଗଲା ପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନର। ଆପଣ ବହୁତ ଦୂରରେ ଅଛନ୍ତି, ଦେଖିଲେ ପାହାଡ଼ ଉପରେ ଜୋରରେ ଧୂଆଁ ଉଠୁଛି, ପାହାଡ଼ ଉପରେ ଅଗ୍ନି ଜଳୁଛି କି ନାହିଁ, ନିଆଁ ଜଳୁଛି କି ନାହିଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଶୁନି, ଆପଣ ଖାଲି ଧୂଆଁ ଜୋରରେ ଉଠିବାର ଦିଶୁଛି। ସେଇଠୁ ଆପଣ ଅନୁମାନ ଲଗେଇଲେ କ'ଣ ନା, ଯଦି ଧୂଆଁ ଉଠୁଛି ମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ନିଆଁ ଲାଗିଥିବ, କାରଣ ବିନା ନିଆଁରେ ତ ଧୂଆଁ ଉଠିବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଧୂଆଁକୁ ଦେଖି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ କଲେ ଧୂଆଁକୁ, ନିଆଁକୁ ଆପଣ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି, ଦେଖିପାରୁନାହାନ୍ତି, ଆଖିରେ ଦେଖିପାରୁନାହାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଅନୁମାନ ଲଗେଇଲେ, ବୁଦ୍ଧି ଲଗେଇଲେ, କାର୍ଯ୍ୟ କାରଣ ସମ୍ବନ୍ଧ, କାରଣ ଅଛି ମାନେ କାର୍ଯ୍ୟ ଅଛି ମାନେ ଇଫେକ୍ଟ ଅଛି ମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ତା ପଛରେ ଗୋଟେ କାରଣ ଥିବ, ତାକୁ କୁହାଗଲା ପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ। ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଏବଂ ପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ ବସ୍ତୁଜନିତ ଜ୍ଞାନ, ବାହାରର ବସ୍ତୁକୁ, କିଛି ବସ୍ତୁକୁ ଆମେ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ ଦ୍ୱାରା ଜାଣିପାରୁ, ଆଉ କିଛି ବସ୍ତୁକୁ ଆମେ ପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ ଦ୍ୱାରା ଜାଣିପାରୁ। କିନ୍ତୁ ନିଜକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ, ନିଜର ସ୍ୱରୂପକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ, ନିଜର ସବଜେକ୍ଟକୁ ଅନୁଭବ କରିବା ପାଇଁ, ଯିଏ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜାଣୁଛି ତାକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଇନ୍ଦ୍ରିୟର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ କି ଅନୁମାନର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ, ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ କି ପରୋକ୍ଷର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ। ତେଣୁ ଏଇ ଜ୍ଞାନକୁ କୁହାଯାଏ ଅପରୋକ୍ଷ ଜ୍ଞାନ।
ऑब्जेक्टिव नॉलेज पाई प्रत्यक्ष ज्ञान बा परोक्ष ज्ञान आवश्यकता पड़े किंतु सब्जेक्टिव नॉलेज पाई सब्जेक्टिव माने जो जी जानिला वाला जी एक्सपीरियंसर ताकू जानिबा पाई निजो को जानिबा पाई प्रत्यक्ष ज्ञान आवश्यकता नहीं कि परोक्ष ज्ञान आवश्यकता यही जो ज्ञान केवल आत्मा विषय ज्ञान को कहुए अपरोक्ष ज्ञान कौन ये अपरोक्ष ज्ञान से विषय डिटेल डिस्कशन कर आदि शंकराचार्य गोटे ग्रंथ अच्छे से निजे लिखिं से ग्रंथ ना हूँ अपरोक्ष अनुभूति से ग्रंथर ना हूँ अपरोक्ष अनुभूति अनुभूति मान ज्ञान कौन अपरोक्ष ज्ञान अपरोक्ष अनुभूति अपरोक्ष अनुभूति से ग्रंथ को जो आम डायरेक्ट पढ़ा कि अपरोक्ष ज्ञान विषय आहरी बेसी बेसी जान खाली वर्तमान इतनी मन रखी था ज्ञान को तीन भाग में विभक्त करा जाए गोटे हूँ प्रत्यक्ष ज्ञान आ गोटे हूँ परोक्ष ज्ञान आ गोटे हूँ अपरोक्ष ज्ञान सामने वस्तु को जानवापी इंद्रिय मानक द्वारा जो ज्ञान लाभ करा जाए कहला प्रत्यक्ष ज्ञान सामने वस्तु न थाई अनुमान साहय कार्य कारण संबंध स्थापन करी जो ज्ञान लाभ करा जाए पुनी वस्तु विषय कहला परोक्ष ज्ञान किंतु केवल आत्मा विषय सब्जेक्ट को जानिबा पाई निज को जानिबा जो मेथड जो ज्ञान लाभ करा जाए ताकू कहला अपरोक्ष ज्ञान परोक्ष नुहे कि प्रत्यक्ष नुहे अपरोक्ष ज्ञान द्वारा अहम जिमती शंकराचार्य गत काल देखी शंकराचार्य कौन जे मु शरीर अहम शरीर देह अहम पुरुष अहम ब्राह्मण अहम ये जो भली भाव ये ज्ञान लाभ है ठीक से भाव मु देह नुहे सच्चिदानंद स्वरूप अहम यही ज्ञान जो लाभ हम से जीवन मुक्त बोली बुझा पड़ो ये जीवन मुक्त पुरुष निखिल कर्म बंधन रु मुक्त निखिल कर्म बंध विनिर्मुक्त स्यात् समस्त प्रकार कर्म बंधन रु मुक्त हो जाए जो समस्त प्रकार कर्म बंधन मुक्त हो जाए बोली कहगला समस्त प्रकार कर्म बंधन कहले कौन निखिल कर्म बंध कहले कौन निखिल मान समस्त समस्त कर्म कहले कौन तापर शिष्य मन में प्रश्न आसुच्छ प्रश्न पचार कर्माणी कति विधानी संति कर्म केते प्रकार अच्छी कि कर्माणी माने कर्म सब कति विधानी केते प्रकार रे अच्छी संति इति चे यदि एभली भाव रे जने प्रश्न करे कर्माणी कति विधानी संति इति चे कर्म होची गुरु जडु उत्तर दोसती कोन आगामी संचित प्रारब्ध भेदेन त्रिविधानी संति कर्म तीन प्रकार रे अच्छी कौन सी तीन प्रकार ना आगामी कर्म तापर कहला संचित कर्म तापर कहला प्रारब्ध कर्म एमती तीन प्रकार रे कर्म अच्छी तीन प्रकार कर्म रो कौन कौ हिसाब रे विभाग करा गला
ये तीन प्रकार कर्म कौन मुझे गोटे उदाहरण देले आप भल भाव बुझा गोटे आगामी आ गोटे संचित आगे प्रारब्ध तीन टा कर्म शब्द अर्थ बुझ आगामी मान आगक आसब आगामी आगक जोटा आसब आगामी आगमन आगमन रु आगामी शब्द आसी संचित संचित मान संचय अच्छी संचित बहुत शब्द स्पष्ट प्रारब्ध प्रारब्ध मान प्र युक्त आरब्ध आरब्ध मान आरंभ हो जा आरंभ सारी जो कर्म फल दबा आरंभ हो सर से कर्म गुड़ा कहगला प्रारब्ध प्रयुक्त आरब्ध प्र मान प्रकर्ष प्रकर्ष मान संपूर्ण भाव पूर्ण मात्रा जो कर्म ता फल दबा आरंभ कला आपण वर्तमान चाहिए रोक पारे ना से कर्म ता फल को निश्चित भाव दब तापर से कर्म सर जमती गोटे बाणरे आपण ऑलरेडी निया लगे सारे से बाण सुरसुर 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 हवा आरंभ कर सारे आपरे ना ना से बाण फुटाना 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 ना आज्ञा आम बर्तमान किसी कर निया लगी सारा मान से बाण निजे निजे निश्चित भाव फुटबी जो कर्म ऑलरेडी फल दवा आरंभ कर सारा से कर्म को कहगला प्रारब्ध कर्म से कर्म निश्चित भाव फल दब संचित मान जो कर्म फल देना से कर्म मो ना संचय होकर अच्छी जमा खातार संचय होकर अच्छी संचित आगामी कर्म मान जो कर्म संचय होकर नहीं फल दब आरंभ करी नहीं किंतु आग को फल दब आग को फल आगामी आग को माने आर जन्म मानक फल दब आगामी उदाहरण देले मन कर बैंक रे आपण लक्षे टंका जमा होकर अच्छी जो टंका आपण को बैंक खाता रे संचय होकर अच्छी जमा होकर अच्छी तो फिक्स डिपोजिट कर फिक्स डिपोजिट पैसा है आपंकर संचित अर्थ लक्ष टा आपण ना बैंक रे फिक्स्ड से संचित अर्थ संचित से संचित अर्थ रु आपण आज दिन खर्च पाई 10,000 टंका ड्र कले उठेले तेणु आपण हाथ रे 10,000 टंकर कैश रहिला कैश बैंक आपण 10,000 टंकर कैश दे दे ताने आपण वर्तमान से 10,000 टंका को चाहिले दुनिया सांगरे ट्रांजैक्शन करि परिबे नेन देन करि परिबे जदियो आपण को बैंक रे लक्ष टंका संचित अछि सेथुरु आपण 10,000 टंका उठेले आपण से जो 90,000 को खर्च करि परिबे ने किमिति करिबे 90,000 तो बैंक रे अछि तुम जाइकर उठेबे किंतु आपण ए 10,000 को वर्तमान खर्च करिबे तेणु जो 10,000 खर्च करने अर्थ खर्च हो पार अर्थ
से 10,000 टंका हला प्रारब्ध अर्थ ऑलरेडी मु लाभ कलानी आउ 90,000 बैंक रे अछि से होछि संचित अर्थ ए जो 10,000 टंका आपन तक व्यवसाय रे लगेले चित्रे जने परिवा किनकरी परिवा व्यवसाय कला फल किनकरी फल व्यवसाय कला नेने देने कला ए 10,000 टंका रु आपन को आउ 10,000 टंका लाभ हैला तेणु 10,000 थिला खर्च करूथिले आज पई आनिले 10,000 लाभ हैला ए जो 10,000 लाभ हैला जहाँ को आपन आसंता काली खर्च करि परिबे सीला आपण आगामी अर्थ 90,000 हैला संचित अर्थ 10,000 जी आपण खर्च करुछंती वर्तमान सी हैला प्रारब्ध अर्थ से 10,000 रु मनिकर लाभ हैला 8,000 10,000 कहले आपण काले कन्फ्यूज हो जोड़े 10 8,000 लाभ हैला 8,000 ए जो 8,000 लाभ हैला ये 8,000 होची प्रार सॉरी आगामी अर्थ 90,000 संचित अर्थ 10,000 प्रारब्ध अर्थ 8,000 होची आगामी अर्थ ठीक सेमती अनेक अनेक जन्मरु जेबे ठारु आमे जीव हेलेनी सेबे ठारु जेते जेते कर्म आमे करिचे ये सब कर्म आम एगेंस्ट रे आम ना रे संचय हेकि अछि तेणु से कर्म हैला संचित कर्म अनंत कोटि जन्मर कर्म ईश्वरंक पाखरे आम ना रे संचय हेकि अछि ताको हैला संचित कर्म आमे ताको केबे ना केबे भोगीबा सही संचित कर्म भितरु अनंत कोटि जन्म कर्म भितरु किछि कर्म एई जन्म पाई एई जन्म एई जो मनुष्य जन्म को पाइछि एई मनुष्य जन्म पाई मु सांगरे आनिकरि आसीछि ताको खर्च करिबि बोली तेणु एई जन्म पाई जो कर्म मते भोग करिबा को अछि से कर्म को कहला प्रारब्ध कर्म जहा संचित कर्म रु आसला केवल यही जन्म पाई से प्रयोज्य तेणु यही जन्म रे प्रारब्ध कर्म को भोग करू करू से जो नुआ कर्म उत्पन्न हब से कर्म को मु आसंता जन्म मानकर भोग करी तेणु से कर्म को कहला आगामी कर्म माने मु यही जन्म रे मो प्रारब्ध कर्म को भोग करू करू से जो नुआ कर्म उत्पन्न हब से आगामी कर्म पूर्व पूर्व जन्म मानक रे जो कर्म कर्म कले दुईटा शुभ कर्म एवं अशुभ कर्म बोध जो शुभ अशुभ कर्म मो खाता रे जमा हेकि अछि सी होची संचित कर्म सेथिरु एही जन्म पाई बोथ जो शुभ एवं अशुभ किछि कर्म मु उद्र करिकि आनिछि एही जन्म रे भोग करिबि बोली तकु कहला प्रारब्ध कर्म तेणु एही जन्म रे शुभ अशुभ प्रारब्ध कर्म को भोग करू करू सेथिरु जो नुआ शुभ कर्म बा शुभ कर्म उत्पन्न हब ता ना होचि आगामी कर्म बुझेला बुझिबाले यदि बुझिबाले मुंड हला अच्छा तुम तीन डाला गोटे होचि संचित कर्म ता माने
अतीत अति मो अतीत रे जो कर्म सिहला संचित गोटे दृष्टि अतीत कर्म को संचित पाला यही जन्म पाई वर्तमान रहला प्रारब्ध कर्म आगामी जन्म आसंता जन्म मान करे जो भोगीबी जहा यही जन्म रु उद्भूत हला नुआ सृष्टि हला भविष्यत हला आगामी कर्म तेणु अतीत हला संचित प्रारब्ध हला वर्तमान मो सामनारे एवं आगामी होची फ्यूचर भविष्य जन ज्ञानी आत्मज्ञानी जो आत्मज्ञान लाभ करती से जीवन मुक्त हो जाती तीन टा जाक कर्म बंधन रु से मुक्त हो जाती आम साधारण जीव ये तीन टा जाक कर्म बंधन रु मुक्त होना केमी मुक्त हमारे ये से कथा डिस्कशन करवा प्रथम हूँ आगामी कर्म ज्ञान उत्पत्ति अनंतरम ज्ञानी देह कृतम पुण्य पाप रूपम यत अस्ति तत आगामी इति अभिधीयते। ज्ञान उत्पत्ति अनंतरम ज्ञान उत्पत्ति हो सारा परे ज्ञानी देह कृतम कारण ज्ञानी तो आत्मज्ञानी सी पाप पुण्य तो किसी करत्मज्ञानी जड़े आत्मज्ञानी हो गला माने सी कौन आप सी तो करह पाप कर दे पारे कौन कह स्वामीजी केमी देह कमी पाप कर हाँ पुण्य कर दे पारे आम जानू साधु सन्त मान समाज सेवा करपकार कर जड़े सन्त रास्त चलु अजणा बस तो गोड़ तले गोटे पोक माड़ी मरी सी गोटे पाप है मन कर मु हाई मारु मारु गोटे मशा मो पटी भर को पलैला मरीगला बहुत जीवन जापन दैनंद शरीर जीवन जापन कला बेले बहुत गुडे पाप आम अजाणतार भी हो शास्त्र कह पांच प्रकार पाप हम आपण निया जाला बेले किए मरीगला पाप आप चकी पेशला बेले किए पेशी गला पाप आप शिणी बाटला बेले कि बाटला पाप झाड़ू कला बेले किए मरीगला पाप पादरे चलला बेले पाद तले किए चकटी गला पाप गुड़ाक सब पांचटा पाप पंच सुना सुना माने पाप पंच सुना शरीर धारण कला माने से जिते सतर्क सजाग रु सी पांचटा पाप जमती कर पांचटा हिंसा कर जैन साधु माने आप देखिए नाक बांधि काले पाप हो काले कहार हिंसा हो कहीं निश्वास गरम मो नाक भितर काले पोक पशिज कहीं गोटे झाड़ू धरती है हाथ में झाड़ू करें काले मुका माड़ी पकईबि माड़ पक गोटे झाड़ू धरती जैन साधु मैं से झाड़ू कर जैन लोक मैने राति खाइबे ना तार कारण हूँ राति निया जाया पड़ो रात डीबी लगाओ आग काले दीप लगाओ सी अग्नि प्रज्वलन कले काले मरीज से आम ओडिया अच्छी जो दिन गुरुवार आज एकादशी आज पोड़ा किया हावन पोड़ा किया हावन पोड़ा किया हावन तार अर्थ कौन तार अर्थ हूँ काले कि जिनस पोड़ू पोड़ू से अग्नि काले कि गोटे जीव मरीज मो द्वारा काले आज गोटे हिंसा हो पोड़ा किया हावन कि आम कौन ताको तो ठीक से बुझे नी आज एकादशी पोड़ा खिया हम ना छणा खिया ना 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 आप स्वामीजी आज रुटी खाई कहीं आज एकादशी आज पोड़ा कमी खाए कौन खाइबे पूरी खा
अरे पूरीटा पुणी अग्नि जलिले छणा हबो ना हबनी हाँ मु पूरी पोड़ा खाइल छणा खा आज बैगण पोड़ा आई पारिबो एल कोन हबो बैगण भजा खाऊ ना किछ असुविधा नै अरे आग काल अर्थ मु अग्नि पाक कोनोसी जिनिस खाइ अग्नि जाली भी नहीं कंचा कदली खाइली पचिला कदली फल खाइले गजा मुग कर किसी खाइली फल खाइली कदली चोपा छड़ेकि खाइली फल मत अग्नि जाली को पड़ब ना रोष पड़ब ना फल मु पाप करी ना पाक निषेध से कहगला पाक निषेध पाक आम ये तो रहस्य बुझे ना मूर्ख अंधविश्वास अल्टरनेटिव खाए जिंदे आज एकादशी अन्न निषेध अन्न को ट्रांसलेट करदे भात भात खाइबा ना कौन खाइब इडली खा देख रे आज ग्रहण लगी अन्न निषेध अन्न निषेध कौन खाइब इडली दोसा एगुड़ा का चकुली पिठा का अच्छा चकुली पिठा चाउल रीति नुह कि ना ना स्वामीजी आज भात खाइब कौन खाइबु चकुली पिठा खाए अरे ये की कथा पुणी पेंडा पुणी पचरे बाहर लाजे ना ना आज पाक निषेध अन्न ना पाक निषेध सुना रांधिले खाइब चकुली हो कि इडली हो सुना रांधिले खाइब रोसई हब ना होटेल रु किणी आनी खाई दवा पाक निषेध परा मुझ ना घरे रांधी होटेल रु किणाई कि आसब अरे माइंडियर होटेल रे भी रंधा हला ना ना से कहला हांडी छाड़ हांडी की टच कर हांडी की सीना धरवानी हांडी की सीना छुईबानी फ्रिज रे रख देते आनी फ्रिज रु बाहर कर खाइबा माने मनीष निज सुविधा पाई ताकु गोटे बाट मना कले से उल्टा पटे कर इंदु पी ले बुझेला तुन यो छि पाप माने पाक पूरा खाइबनी पाक माने रोष्टी करियो अग्नि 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 जळिले किछ जीव मरि जीवे एमे आगो काले तले यज्ञ करा जाउथिला अपन देखिए यज्ञ चारिपटे पानी बंध से जल घेरा कहीं काले यज्ञ अग्नि निहां जलिला बेले पकुड़ा चल चल आसिक पड़ी मर जीव मोर हिंसा हव तेणु गोटे यज्ञ कुंड चारिपटे से खोलिक पानी छाड़ू थे फल पानी की डेक पिंपुड़ी पोक चोक से यज्ञ कुंड पाखे आस पहुँचे जल घेरा यदि आप आर्य समाज जीवे से यज्ञ कुंड तैयारी से चारिपटे एम खाल भाया तैयारी पानी छड़ा बुझे तम ये जो मान मो कहते पाप आम कि पाप न कले भी आम अजाणतार ये हिंसा ये पर अन्नर पीड़ा हिजिव तेनाली पाप हो सेपाई संथ मैंने कहते तू पांच प्रकार पुण्य कर पांचटा यज्ञ कर पांचटा यज्ञ कले ते पांचटा पापर मुक्ति मिले कौन पांचटा यज्ञ ना ब्रह्म यज्ञ देव यज्ञ पितृ यज्ञ नृ यज्ञ भूत यज्ञ एमती पांचटा यज्ञ करू ब्रह्म यज्ञ माने तू वेद को अध्ययन करू शास्त्र को अध्ययन करू प्रवचन शुणबु ब्रह्म चिंतन करू ब्रह्म यज्ञ सब दिन निश्चित करने को बाध्य देव यज्ञ ईश्वर को स्मरण करू ठाकुर को पूजा करू ठाकुर ना जप करू देव यज्ञ पितृ यज्ञ घरे जो बापा माँ थे पितृ पुरुष थे
तांकर सेवा करिबू गुरु गुरुजन बापा माँ जो माने वयोज्येष्ठ व्यक्ति तांकर सेवा करिबू पितृ यज्ञ भूत यज्ञ माने प्राणी मानू दया करू रास्त बुला कुकुर को खाया को टिके दबु चंड को टिके पेज दबु चढ़ई मान को खरा दिन टिके पानी दबु भूत यज्ञ जो प्राणी माने तो घर आखपाखे थे खाया को दबु नृयज्ञ नृ माने नर नृयज्ञ माने अतिथि पूजन तो घर को जो अतिथि मान आसीबे तुम सत्कार करू अतिथि पूजन करू यदि तो घरे हठात जने आसी पहुंची गले तुम तो सत्कार करू स्वागत करू तुमको अवमानना करू ना फेरे दबु ना अतिथि ये पांचटा भल कम कर तो जे ज्ञान ज्ञान जने ज्ञानी आत्मज्ञानी मान तो सी आर क्षति करजाणतार बहुत पाप हो कहला ज्ञानी देह कृतम पुण्य पाप रूपम यत कर्म अस्ति तत आगामी इति अभिधीयते ज्ञान उत्पन्न हो सारा ज्ञानी देहटा जदि कहार उपकार कला से पुण्य है यदि चलु चलु ता गोड़ तले किए मरीगला से भागवत आप पढ़े भागवत जड़ भरत कथा अच्छे आत्मज्ञानी पुरुष कहगला तुम सबारी कांदे राजार पालिंकी कांदे चल जड़ भरत पालिंकी कांदे चलला बेले तलू को अनेक चलुंच गोड़ पोक पड़ज कि गोड़ को एपट सेपट कर तेनालींकी हलुच से राजा क्षुब्ध है मैंने जड़ भरत काले गोड़े क्यों पोक पड़ी मरीज पोक को देखी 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 चलु जिते आम सतर्क सचेतन रही भी जदि ज्ञानी देह द्वारा किसी पाप है गला जो पाप उद्भूत है ये पाप को आगामी आगामी वर्तमान जीवन जापन करू करू से जो नुआ पुण्य बा पाप आम कले जहा आगामी जन्म को आमको फल दब ताक अनंत कोटि जन्म नाम बीज भूतम बीज माने मंजी मंजी हेकिरी बासना आकार रे जो कर्म बीज भूतम सत यत कर्म जातम जो कर्म अछि पूर्वरु पूर्वार्जितम तिष्ठति पूर्व पूर्वरु अर्जन करा जायतिबा जो कर्म बासना हेकिरी अछि बीज हेकिरी अछि से केतेबेले गजा हबा आमे जानिने तत संचितम ज्ञेयम ये कर्म को संचित बोली जाने प्रारब्धम कर्म किमिति चेत प्रारब्ध कर्म कौन प्रारब्ध कर्म कहले इदम शरीरम उत्पाद्य जो कर्म द्वारा यही शरीर सृष्टि यही जो शरीर यही शरीर को उत्पाद्य यही शरीर को सृष्टि करी यह लोके यही लोकरे सुख दुख आदि प्रदम सुख एवं दुख प्रदान करुथिबा यत कर्म जो कर्म अछि तत प्रारब्धम तकु प्रारब्ध तमाने ये शरीर जन्म ठारु ये शरीर र मृत्यु पर्यंत ये शरीर माध्यम रे ये शरीर द्वारा ये शरीर थिला बेले जो जो पुण्य एवं पाप कर्म को भोग करिवा पई आछि तक प्रारब्ध कर
ସେଇଥିପାଇଁ କହୁଛି ଭୋଗେନ ନଷ୍ଟମ ଭବତି। ପ୍ରାରବ୍ଧ କର୍ମ କେବଳ ଭୋଗ ଦ୍ୱାରା ହିଁ ନଷ୍ଟ ହୁଏ, ତାକୁ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ଉପାୟରେ ନଷ୍ଟ କରିପାରିବେନି। ତେଣୁ ତ ଆରମ୍ଭ ହେଇସାରିଲାଣି, ଆପଣ ଆଉ କ'ଣ କରିବେ? ତେଣୁ ଇଏ ଶରୀରଟା ଅଲରେଡି ଆରମ୍ଭ ଜନ୍ମ ହେଲାଣି ସାରିଲାଣି ମାନେ ଇଏ ଶରୀର ଯୋଉ ଦୁଃଖ ଭୋଗ କରିବା କଥା ନିଶ୍ଚିତ ଭୋଗ କରିବ, ଇଏ ଶରୀର ଯୋଉ ସୁଖ ଭୋଗ କରିବା କଥା ନିଶ୍ଚିତ ଭୋଗ କରିବ। ପ୍ରାରବ୍ଧ କର୍ମଣାମ ଭୋଗାଦେବ କ୍ଷୟ ଇତି। ସେଥିପାଇଁ ଶାସ୍ତ୍ରରେ କୁହାହେଇଛି ପ୍ରାରବ୍ଧ କର୍ମ ମାନଙ୍କର ଭୋଗ ଦ୍ୱାରା ହିଁ କ୍ଷୟ ହବ, ଆଉ କୌଣସି ଉପାୟ ନାହିଁ। ତେଣୁ ତିନିଟା କର୍ମ ହେଲା, ଗୋଟେ ହଉଛି ସଞ୍ଚିତ ସରି ଆଗାମୀ, ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ସଞ୍ଚିତ, ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ପ୍ରାରବ୍ଧ। ଜ୍ଞାନୀ ଯେତେବେଳେ ଜ୍ଞାନ ଉତ୍ପନ୍ନ ତାର ହୁଏ, ଯେତେବେଳେ ଅହମ୍ ବ୍ରହ୍ମ ଅସ୍ମି ଏଇ ଜ୍ଞାନ ତାର ଲାଭ ହୁଏ, ତାପରେ କଣ ହୁଏ ନା ସଞ୍ଚିତମ କର୍ମ ବ୍ରହ୍ମ ଅହମ୍ ବ୍ରହ୍ମ ଏବ ଅହମ୍ ଇତି ନିଶ୍ଚୟାତ୍ମକ ଜ୍ଞାନେନ ନଶ୍ୟତି। ଯେମିତିକି ଅଗ୍ନିରେ ବୀଜ ଭାଜି ହେଇଗଲେ ଆଉ ସେଥିରୁ ଗଜା ବାହାରେ ନାହିଁ, ଏମିତି ଆତ୍ମଜ୍ଞାନ ରୂପକ ଅଗ୍ନି ଦ୍ୱାରା ସମସ୍ତ ସଞ୍ଚିତ କର୍ମ ଯୋଉ ବୀଜ ଆକାରରେ ଅଛି ସେସବୁ ଭାଜି ହେଇଗଲେ ସେଥିରୁ ଆଉ ଗଜା ବାହାରିବ ନାହିଁ, ସବୁ ସଞ୍ଚିତ କର୍ମ ନଷ୍ଟ ହେବ। ନିଶ୍ଚୟାତ୍ମକ ଜ୍ଞାନେନ ଆତ୍ମଜ୍ଞାନେନ ସଞ୍ଚିତ କର୍ମ ନଶ୍ୟତି, ସଞ୍ଚିତ କର୍ମ ଆଗାମୀ କର୍ମ କଣ ହୁଏ? ଆଗାମୀ କର୍ମ ଅପି ଜ୍ଞାନେନ ନଶ୍ୟତି, ଆଗାମୀ କର୍ମ ମଧ୍ୟ ଆତ୍ମଜ୍ଞାନର ଜ୍ୱାଳାରେ ଆତ୍ମଜ୍ଞାନର ପ୍ରଭାବରେ ନାଶ ହୁଏ, ତେଣୁ ତାକୁ ଆଉ ଆଗାମୀ କର୍ମ କିଛି ମିଳେ ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ କିଞ୍ଚ କିନ୍ତୁ ଆଗାମୀ କର୍ମଣାମ ନଳିନୀ ଦଳଗତ ଜଳଗତ ଜ୍ଞାନୀ ନାମ ପଦ୍ମପତ୍ରରେ ଯେମିତି ଜଳ ଥିଲେ ସେ ଜଳ ଯେମିତି ପଦ୍ମପତ୍ର କିନ୍ତୁ ତା ସାଙ୍ଗରେ ସମ୍ପର୍କ ନଥାଏ, ଠିକ ସେମିତି ଆଗାମୀ କର୍ମ ସାଙ୍ଗରେ ଜ୍ଞାନୀର କୌଣସି ସମ୍ପର୍କ ନଥାଏ, ଜ୍ଞାନୀ ପାଇଁ ଆଗାମୀ କର୍ମ ନାଶ ହେଉଛି, ଏ ସମ୍ପର୍କ କିଛି ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ କିଞ୍ଚ କିନ୍ତୁ ଇଏ ଜ୍ଞାନୀନମ ସ୍ତୁବନ୍ତି, ଯିଏ ଜ୍ଞାନୀ ମାନଙ୍କୁ ସ୍ତୁତି କରନ୍ତି, ଭଜନ୍ତି ଭଜନ କରନ୍ତି, ଅର୍ଚ୍ଚୟନ୍ତି ପୂଜା କରନ୍ତି ସେବା କରନ୍ତି, ତାନ୍ ପ୍ରତି ସେମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଜ୍ଞାନୀକୃତମ ଆଗାମୀ ପୁଣ୍ୟମ ଗଚ୍ଛତି। ଜ୍ଞାନୀ ଯୋଉ ପୁଣ୍ୟ ତାଙ୍କ ଦେହ ଯୋଉ ପୁଣ୍ୟ କରିଥିବ ସେ ପୁଣ୍ୟ ସେମାନଙ୍କୁ ମିଳିବ, ଜ୍ଞାନୀର କିଛି ଭୋଗିବନି, ସେ ପୁଣ୍ୟ କିନ୍ତୁ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ମିଳିବ। ଇଏ ଜ୍ଞାନୀନମ ନିନ୍ଦନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଯୋଉମାନେ ଜ୍ଞାନୀ ମାନଙ୍କୁ ଆତ୍ମଜ୍ଞାନୀ ପୁରୁଷ ମାନଙ୍କୁ ନିନ୍ଦା କରନ୍ତି, ଦ୍ୱିଷନ୍ତି ତାଙ୍କ ପ୍ରତି ଦ୍ୱେଷ ଆଚରଣ କରନ୍ତି, ଦୁଃଖ ପ୍ରଦାନ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଦୁଃଖ ପ୍ରଦାନ କରନ୍ତି, ତାନ ପ୍ରତି ସେମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଜ୍ଞାନୀକୃତମ ସର୍ବ ଆଗାମୀ କ୍ରିୟମାଣମ ଯେତ ବାଚ୍ୟମ, ଜ୍ଞାନୀ ଯେତକ ଆଗାମୀ କର୍ମ କରିଛି ଯାହାକୁ ଆଗାମୀକି ମଧ୍ୟ ବେଳେବେଳେ କ୍ରିୟମାଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ଇଏ ପାପ ପାପାତ୍ମକ ତତ୍ ଗଚ୍ଛତି, ସେ ଲୋକଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଏ। କେୟାରଫୁଲି, ଆପଣ ଏବଂ ମୁଁ ଯଦି କୌଣସି ଜ୍ଞାନୀଙ୍କର ନିନ୍ଦା କରେ, ତାଙ୍କୁ କଷ୍ଟ ଦିଏ, ତାଙ୍କୁ ହଇରାଣ ହରକତ କରେ, ତାଙ୍କ ଦେହ ଯୋଉ ପାପ କରିଥିବ ସେ ଆମ ପାଖକୁ ପଳେଇ ଆସିବ, ଏରେ ବଡ ଅଦ୍ଭୁତ କଥା, ମାନେ ତାଙ୍କୁ କିଛି ଭୋଗ ହବନି କିନ୍ତୁ ଆମ ପାଖକୁ ଆସିବ। ଯୋଉମାନେ ଜ୍ଞାନୀଙ୍କର ସେବା ପୂଜା ଯତ୍ନ କରି ତାଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ ନୁହନ୍ତି, ସେବା କରନ୍ତି,
ज्ञानी देहकृत पुण्य पाखु पड़ाए से नहीं आम संस्कृति रे आम सब आत्मज्ञानी पुरुष मान सेवा करू कहीं से आमको आशीर्वाद करेंगे कि ना बड़ कथ कि देह जो पुण्य कर पुण्य सब आमको मिल कथा लिखाई शास्त्र कौन लिखाई सुहृदः पुण्यकृतम् दुहृदः पापकृत्यम् गृह्णति इति जे तांको प्रति सुहृद सेमानको प्रति पुण्यकृत एवं सेमा जो माने दुहृद सेमानको जो माने दुख दियंति से पापकृत्यम् गृह्णति से माने पाप को ग्रहण करति जेला अर्थात ज्ञानी ज्ञान उत्पन्न आत्मज्ञान उत्पन्न संचित कर्म नष्ट जाए आगामी कर्म संगे तार संपर्क छिन्न हो जाए शरीर थिबा पर्यंत से शरीर जहाँ प्रारब्ध भोग करे किंतु ज्ञानी तो सब बेले आत्मज्ञान रे थाए ज्ञानी किसी फरक पड़े से तो आत्मज्ञान निमज्जित थाए भाव रे ज्ञानी समस्त कर्मर बंधन रु मुक्त हो जाए संचित कर्म बांधि पारे ना कि आगामी कर्म बांधि पारे ना एपर कि प्रारब्ध कर्म बांधि पारे ना कहीं से तो सब आत्मज्ञान रे निमज्जित थी ता शरीर कौन दुख पाइला कौन सुख पाइला से विषय से किसी जाने ना नैव किंचित करोमी मन कर्मर यह भाव विचार तथा च आत्मवीति संसारम तीर्त्वा ब्रह्मानंद इहम एव प्राप्नोति यही भाव रे जने आत्मवीत आत्मा को जानी ज्ञानी जीवन मुक्त पुरुष ब्रह्मानंद से जीवन रे सब ब्रह्मानंद को इह एव यही लोक रे यही शरीर रे ही प्राप्ति अनुभव करे सेति श्रुति रे लिखा गला उपनिषद रे कुआ गला तरति शोकम आत्मवित इति श्रुते हे श्रुति रे कुआ गला जे जे आत्मवित से शोकम तरति से समस्त दुख को अतिक्रम कर जाए एवं स्मृति शास्त्र रे कोन कहला तनुं त्यजतु बा काश्यम सोपचस्य गृहेथ बा ज्ञान संप्राप्ति समये मुक्त असौ विगताशयः इति स्मृतेहे च जणे काशी रे मरु बा जणे चांडाळर घरे मरु तनुं त्यजतु बा काश्यम जणे काशी रे तनु त्याग करू सोपचस्य गृहे अथवा अथवा सोपच सोपच माने चंडा चंडाळर घरे से शरीर छाड़ू तार किसी फरक पड़े ना कहीं ज्ञान संप्राप्ति समय जो समय रे से आत्मज्ञान को लाभ करे मुक्त असुर विगता असुर से शरीर रु ऊपर को उठी जाए से मुक्ति की अनुभव करता है भागवत जो आप पढ़े भागवत लास्ट को परीक्षित राजा आत्मज्ञान रे ब्रह्म ज्ञान रे अधिष्ठित हो जाऊ तक्षकाशी शरीर दंशन लिखाई तक्षक राजा शरीर को खाली सीना भस्म कला दंशन कला ता बहु पूर्व राजा ये शरीर भाव ऊपर को उठी से ब्रह्मरे लीन हो सारी तेणु तक्षक राजा शरीर को सीना क्षति पहुंचेला राजा किसी क्षति कर पारा राजा मुक्त ये तत्व बोध ग्रंथ को हमें समाप्त करे इति तत्व बोध प्रकरण समाप्तम ओम श्रुति स्मृति पुराणानां आलयं करुणालयं
नमामि भगवत्पाद शंकरं लोकशंकरं शंकरं लोकशंकरं। भगवान आदि शंकराचार्य को आम प्रणाम करुचे, जे समस्त लोकर मंगल पाई ये तत्वबोध ग्रंथ को आम सामने आनिकी पहुंचेले। ये मास क्लास सरला, आज 14 तारीख महाविषुव संक्रांति। आपण मानक समस्त अनेक अनेक शुभेच्छा, एवं आपण परिवार सुख शांति रहो, मंगल रहो। एवं आसंता मास पुणी 8 तारीख रु 14 तारीख आपण मानक पुणी क्लास हब। आसंता मास रे हमें ईशावास्य उपनिषद अध्ययन करबा। तत्वबोध परे प्रथम उपनिषद होची ईशावास्य उपनिषद, कई कई या ईश उपनिषद बोली कहते, ईशोपनिषद, ईशोपनिषद बा ईशावास्य उपनिषद अध्ययन करवा। एवं आपण मन पकई दौची